तो चलते हैं अब हम लोग, देखते हैं आगे क्या क्या है यहाँ पे बटासिया लूप में। बाइनोकुलर से आपको पूरा दार्जिलिंग का व्यू और कहा जाता है कंचनजंगा का भी व्यूज दिखेगा, बट लेट्स सी कितना दिखता है। आओ बेटा, पापा तुम्हारे आगे जा रहे हैं, जल्दी आओ ट्रेन आ रही है। ये देखिए, ये देखिए टॉय ट्रेन, ये टॉय ट्रेन ही तो यहाँ का वो है।